अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही हूँ होममेड चिकन रोस्ट। तो उसके लिए जो मुझे चीज़ें चाहिए, आधा कप मैंने दही ले लिया है, ये फुल फैट योगर्ट है होममेड। तो आप ये इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे मिल जाएगी। हाफ़ टेबल स्पून हल्दी पाउडर ले लिया है मैंने, और हाफ़ टेबल स्पून सूखा धनिया पाउडर ले लिया है। और इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत अच्छी बनती है, होपफुली आपको भी अच्छी लगेगी। और जो मैं चीज़ें लेने जा रही हूँ, इन तमाम चीज़ों को लीजिएगा आप। और थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च, ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो ले सकते हैं और चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। हाफ़ टी स्पून सॉल्ट, या फिर हस्बे ज़रूरत, जितना आपको पसंद हो, जितना आप खाते हो। 2 टेबल स्पून लाल मिर्चों का पाउडर मैं ले रही हूँ, ज़्यादा तेज़ नहीं थी इसलिए मैंने 2 टेबल स्पून इसका लिया है। और आगे मैं ये लिया है मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट, जो कि 2 टेबल स्पून है। और अब मैं इसके अंदर ले रही हूँ हरी मिर्चों का पेस्ट। हरी मिर्चों का पेस्ट या कुटी हुई लाल मिर्चें, आप इन दोनों में से कोई भी एक चीज़ ले सकते हैं। बहुत ही अच्छा नेचुरल फ्लेवर देता है, बाहर की कोई मसाले इसमें ऐड नहीं है। और आप लोग ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत अच्छी लगेगी रोस्ट। तो अब रोस्ट के लिए मैंने एक फुल चिकन, अच्छा ये मैं डाल रही हूँ ऑलिव ऑयल, ऑप्शनल है, विदाउट ऑयल के बनाने से अच्छा आप ऑलिव ऑयल यूज़ कर सकते हैं इसमें। एक चिकन ले लिए मैंने, होल चिकन, और इसको मैंने कट्स लगा लिए थे, जैसे कि आप देख रहे होंगे। और इसके बाद ये थाल मिक्स जो मैंने कर लिया था मसाला, उसके अंदर मैं ये रख दूँगी। और एक शॉपर, आप अगर आपके पास हैंड ग्लव्स नहीं है तो आप हाथ पर शॉपर बांधकर इसको मैरिनेट करिएगा, क्योंकि याद रखिएगा ये स्पाइसी है। लाल मिर्चें हैं, कुटी हुई हरी मिर्चें हैं, लाल मिर्चें हैं, और तमाम मसाले इसमें मौजूद हैं। तो बाद में आपका जो हाथ है उस पर प्रॉब्लम हो सकती है। और इसको बहुत अच्छे से कोट कर देना है मसाले को। याद रखिएगा ये तमाम घर के मसालों से बनाई गई है, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा था और बहुत मज़े की बनी थी। और मैं इसको बना रही हूँ इसमें। और अब इसको अच्छे से बहुत मैरिनेट कर देना है, ताकि ये बहुत ही अच्छे से लग जाए और बहुत अच्छा सा ये रोस्ट हो। ये बहुत ही इजी क्विक मेथड बता रही हूँ उन लोगों के लिए जो लोग ओवन में नहीं बेक करना चाहते हैं, माइक्रोवेव में बेक नहीं करना चाहते। तो उनके लिए आसान तरीका है कि इसी थाल में आपने मसाला बनाना है, मैरिनेट करना है, और इसी थाल में से कुक करना है 1 से 1.5 घंटे के लिए, और ये इसी थाल में रेडी हो जाएगा। और अब मैंने इसको बहुत अच्छे से मैरिनेट कर दिया है। मैं हमेशा वेजिटेबल्स का इस्तेमाल करती हूँ इसके साथ, क्योंकि थोड़ा हैवी होता है। तो इसके साथ थोड़ी सी वेजिटेबल, जैसे कि अनियन, प्याज, आलू, पोटैटो और टोमेटो, मतलब कि टमाटर, आप चाहें तो इस्तेमाल कर सकते हैं और चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। इन तमाम चीज़ों को मैं थाल में लगा दूंगी, सेट कर लूँगी। जैसा आप चाहें एक तरफ भी कर सकते हैं, लेकिन ये याद रखिएगा कि जो आलू थे वो कच्चे थे, रॉ आलू थे। तो हमें आलू सबसे नीचे रखना है, नीचे वाली तह में, ताकि ये जल्दी बेक हो आलू, क्योंकि आलू थोड़ा टाइम लेता है बनिस्बत टमाटर और प्याज के। टमाटर इसलिए डाला है कि थोड़ा जूसी सा हो जाएगा, और प्याज इसलिए डाली कि प्याज का टेस्ट इसमें बहुत ही अच्छा लगता है। और इस रेसिपी में तो बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आया था। और ये मैंने डायरेक्ट चूल्हे पर, मतलब कि डायरेक्ट स्टोव पे रख दूँगी इसी थाल को, और इसके ऊपर एक और थाल से कवर कर दूँगी। याद रखिएगा, अगर आप ओवन में बेक करें तो ऊपर थाल ढकने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि वो कंप्लीट स्टीम अपने ओवन में बना लेता है। तो ओवन तो प्री हीट होता ही है, लेकिन चूल्हे का ये है कि हम इस पर थाल इसलिए ढकेंगे ताकि वो जल्दी प्री हीट हो जाए और अपने टाइम से पहले कुक हो जाए, वरना तो इसको इतना ही टाइम लगता है कुक होने में। अब जैसे कि मैंने सारी तमाम चीज़ें रख दी हैं, अब मैं इन सेंटर में इसके चिकन रख दूँगी, और उसको एक थाल से, किसी भी थाल से आप इसे ढक सकते हैं। और उसके बाद इसको बेक करने के लिए रख दूँगी 1 से 1.5 घंटे के लिए, और आप इसमें बीच में चेक भी कर लीजिएगा। 1 से 1.5 घंटा हो चुका है, और अब आप देख सकते हैं कि इतनी ज़बरदस्त रोस्ट हुई है, जूसी है,
एक बात याद रखिएगा, मैंने इसमें आधा कप पानी भी शामिल कर दिया था क्योंकि ये नीचे से लगना शुरू हो गई थी। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। अल्लाह।